वोट चोरी को लेकर विपक्ष एकजुट होकर कहीं बीजेपी और चुनाव आयोग पर वोट चोरी के गंभीर आरोप लगा रहा है। विपक्ष इसे लेकर सरकार पर लगातार हमलावर भी है। इसी बीच अब कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बीजेपी पर वोटों की चोरी के साथ ही सत्ता की चोरी का आरोप लगाया है, जिससे पार्टी की मुश्किलें और भी बढ़ सकती हैं। तो क्यों खड़गे ने बीजेपी पर ये आरोप लगाए हैं, जानने के लिए देखिए इस रिपोर्ट में। बीजेपी पहले से ही वोट चोरी के गंभीर आरोपों से घिरी हुई है और उस पर सत्ता चोरी के आरोप भी लग रहे हैं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बीजेपी पर ये आरोप लगाए हैं। वो इंदिरा भवन में हरियाणा और मध्य प्रदेश के जिला कांग्रेस समितियों के जिला अध्यक्षों के साथ बैठक कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने मोदी सरकार के नए पीएम सीएम बिल को लेकर बीजेपी पर करारा हमला बोला है। खड़गे ने कहा कि बीजेपी 30 दिनों के अंदर विपक्षी सरकारों को गिराने और गिरफ्तारी को हथियार के रूप में इस्तेमाल कर लोकतंत्र को अस्थिर करने के लिए विधेयक ला रही है। ये लोकतंत्र पर बुलडोजर चलाने जैसा है। वोट चोरी के बाद बीजेपी अब सत्ता चोरी में लगी हुई है। उन्होंने कहा कि इस तरीके के विधेयक नागरिकों से उनकी चुनी हुई सरकार बनाने या हटाने का अधिकार छीन लेते हैं और ये शक्ति ईडी, सीबीआई जैसी संस्थाओं को दे देते हैं। खड़गे के इस बयान ने मोदी सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। उन्होंने एक तीर से दो निशाने साधे हैं। वोट चोरी के मुद्दे पर तो सरकार को घेरा ही है, पीएम सीएम बिल को भी लेकर सरकार की मंशा पर सवाल खड़े कर दिए। इसके साथ ही उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं से संगठन को मजबूत करने की बात कही है। खड़गे ने इस बात पर जोर दिया है कि जिला कांग्रेस प्रमुख बूथ और मंडल समितियों में ऐसे लोगों को शामिल करे जो पार्टी के प्रति वफादार हो और कांग्रेस की विचारधारा से विचलित न हो। खड़गे ने कहा कि हमें ऐसे लोगों की जरूरत है, अगर उन्हें प्रलोभन दे भी दे तो उनकी निष्ठा कांग्रेस के प्रति बनी रहे। यानी उन्होंने बीजेपी के ऑपरेशन लोटस को लेकर भी पार्टी नेताओं को सावधान किया। पढ़ते रहिए फाइट अगेंस्ट क्रिमिनल डेली न्यूज़पेपर।